हेलो एवरीवन, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस डिविजिबल प्रॉफिट। डिविजिबल प्रॉफिट इज अ पोर्शन ऑफ प्रॉफिट विच कैन बी डिस्ट्रीब्यूटेड टू द शेयर होल्डर एज डिविडेंड। सो डिविजिबल प्रॉफिट इज दैट पोर्शन ऑफ प्रॉफिट विच कैन बी डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग शेयर होल्डर्स एज डिविडेंड इन प्रोपोर्शन टू देयर शेयर होल्डिंग। डिविजिबल प्रॉफिट इज डिफरेंट फ्रॉम प्रॉफिट, इट इज अ पार्ट और पोर्शन ऑफ प्रॉफिट। डिविजिबल प्रॉफिट प्रॉफिट का वो पोर्शन है, वो हिस्सा है जो शेयर होल्डर्स को डिविडेंड के तौर पे डिस्ट्रीब्यूट किया जा सकता है, उस हिस्से को हम बोलेंगे डिविजिबल प्रॉफिट। कंपनी कैन नॉट डिस्ट्रीब्यूट होल ऑफ इट्स प्रॉफिट अमंग शेयर होल्डर्स बिकॉज दे हैव टू फॉलो सर्टन रूल्स एंड रेगुलेशंस provisions mentioned under Companies Act 2013 and provisions of Memorandum of Association and Article of Association of the company. Company has to make or has to transfer certain portion of profit under reserves for payment of tax, for deduction of depreciation. So they cannot distribute entire profit among the shareholders. Then question arises, how to calculate this divisible profit? So the divisible profit can be ascertained by following the provisions of Companies Act 2013 and provisions of Memorandum and Article of Association of that company. So here we are going to discuss these different provisions. These provisions are divided into two portions. First one is provisions provided under memo and article of association of company, and second one provisions provided under Companies Act 2013. So a company has to follow the provisions mentioned under these both mandatory provisions like Article of Association and Memorandum and Companies Act 2013. So provisions mentioned under these both have to be followed by the company while making or separating a portion for profit or a portion of profit for distribution of dividend. So first we are going to discuss provisions mentioned under Article of Association. The first provision is provided that board to recommend dividend in general meeting and for declaration. So here it is provided under Article of Association of the company that board of directors should recommend a rate of dividend in general meeting. And the declaration of this dividend shall be made by the shareholders. We must remember here that rate of dividend of equity shares will be decided by the board of directors. Rate of dividend of preference shares will not be decided by board of directors in the annual general meeting because they are already prefixed at the time of issue of the preference shares. So far as equity shares are concerned, or so far as rate of dividend of equity share is concerned, it will be decided or recommended by board of directors and they will be declared by the shareholders in the annual general meeting. Here we must remind that shareholders cannot recommend more rate of dividend on equity shares. However, they can recommend less rate of dividend on equity shares.
मतलब रेट ऑफ डिविडेंड डिसाइड करेगा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, लेकिन उसका डिक्लेरेशन करेंगे शेयर होल्डर्स। साथ ही में ये चीज़ बोली गई है कि शेयर होल्डर्स बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने जो रेट डिसाइड किया है उससे ज़्यादा के रेट का डिक्लेरेशन नहीं कर सकती, वो रिकमेंड कर सकती है कि कम रेट ऑफ डिविडेंड प्रोवाइड कीजिए। ओके, सेकेंड पॉइंट इज़ बोर्ड कैन अनाउंस एंड पे इंटरिम डिविडेंड। तो सेकेंड पॉइंट में ये बताया गया है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के पास में पावर है कि वो इंटरिम डिविडेंड का डिक्लेरेशन कर सकते हैं, अनाउंसमेंट कर सकते हैं। इंटरिम डिविडेंड बेसिकली तब पे किया जाता है जब कंपनी को बहुत अच्छा प्रॉफिट होता है। बहुत अच्छा प्रॉफिट होने पर कंपनी इंटरिम डिविडेंड, जो कि 6 मंथ के हिसाब से डिसाइड किया जाता है, वो पे करती है कंपनी। तो ऐसा इंटरिम डिविडेंड कंपनी अपने प्रॉफिट को मद्देनज़र रखते हुए डिक्लेयर कर सकती है। नेक्स्ट पॉइंट इज़ डिविडेंड मे बी आउट ऑफ पोस्ट डेप्रिसिएशन प्रॉफिट ऑफ प्रेजेंट और पास्ट फाइनेंशियल ईयर और आउट ऑफ मनी प्रोवाइडेड बाय गवर्नमेंट। इसमें दो चीज़ें दी गई हैं कि डिविडेंड हम ऐसा प्रॉफिट जिसमें से डेप्रिसिएशन लेस किया गया है, करंट ईयर का प्रॉफिट जिसमें से डेप्रिसिएशन लेस कर दिया गया है, डिडक्ट कर दिया है, उस प्रॉफिट को हम बोलेंगे पोस्ट डेप्रिसिएशन प्रॉफिट। और ऐसे प्रॉफिट में से डिविडेंड दिया जा सकता है, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट किया जा सकता है। ओके, साथ ही में प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर के प्रॉफिट में से डेप्रिसिएशन लेस करने के बाद जो प्रॉफिट बचता है उसमें से भी डिविडेंड पे किया जा सकता है। जो एक और बात इस पॉइंट में बताई है वो है कि अगर गवर्नमेंट ने गारंटी दी है, मनी प्रोवाइड किया है डिविडेंड के पेमेंट के लिए, तो उस अमाउंट में से भी डिविडेंड पे किया जा सकता है। सो इस पॉइंट में हमने तीन चीज़ें स्टडी की कि डिविडेंड कौन से प्रॉफिट में से दिया जा सकता है। तो करंट ईयर के, दैट इज़ प्रेजेंट फाइनेंशियल ईयर के पोस्ट डेप्रिसिएशन प्रॉफिट में से डिविडेंड दिया जा सकता है। पोस्ट डेप्रिसिएशन प्रॉफिट यानी ऐसा प्रॉफिट जिसमें से डेप्रिसिएशन डिडक्ट कर दिया गया है और बचे हुए प्रॉफिट में से डिविडेंड दिया जा सकता है। सेकेंड चीज़, पास्ट फाइनेंशियल ईयर के पोस्ट डेप्रिसिएशन प्रॉफिट में से भी डिविडेंड दिया जा सकता है। एंड थर्ड, ऐसा मनी अमाउंट जो गवर्नमेंट ने दिया है डिविडेंड के पेमेंट के लिए, उस अमाउंट से भी डिविडेंड का पेमेंट किया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट इज सेटिंग असाइड प्रॉफिट फॉर रिजर्व्स। बिफोर रिकमेंडिंग डिविडेंड, बोर्ड मस्ट एट इट्स डिस्क्रिएशन सेट असाइड अ पार्ट ऑफ प्रॉफिट एज रिजर्व्स और कैरी फॉरवर्ड द एंटायर प्रॉफिट विदाउट डिक्लेयरिंग डिविडेंड और क्रिएटिंग रिजर्व। सो ये एक डिस्क्रिशनरी पावर है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का कि वो प्रॉफिट में का कितना पोर्शन रिजर्व्स में ट्रांसफ़र करते हैं। बट ये एक कंपलसरी रूल है कि प्रॉफिट में का कुछ पोर्शन रिजर्व में शिफ्ट करना पड़ता है, ट्रांसफ़र करना पड़ता है। कंपनी पूरे ही प्रॉफिट का यूज़ डिविडेंड के पेमेंट के लिए नहीं कर सकती। तो कितना रेट ऑफ प्रॉफिट उन्होंने रिजर्व में शिफ्ट करना चाहिए, ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का डिस्क्रिशनरी, दैट इज़ स्वैच्छिक पावर है। सो डिविडेंड का पेमेंट प्रॉफिट में से ही होगा, लेकिन उस प्रॉफिट में का कुछ हिस्सा पहले रिजर्व में शिफ्ट किया जाएगा, ट्रांसफ़र किया जाएगा। नेक्स्ट इज डिविडेंड टू बी प्रोपोर्शनेट टू द अमाउंट पेड ऑन शेयर। तो बेसिक रूल ये है
कि ऐसे शेयर्स जिनका अमाउंट आ चुका है, कॉल अमाउंट आ चुका है, उन आए हुए कॉल अमाउंट पे ही डिविडेंड पे किया जाता है, उस प्रोपोर्शन में ही डिविडेंड पे किया जाता है। ऐसे शेयर्स जिनकी कॉल अमाउंट आई ही नहीं है, उन पे डिविडेंड पे नहीं किया जाता है। सो पहला, फुल्ली पेड अप अगर शेयर है तो उस पे डिविडेंड पे किया जाएगा, फुल डिविडेंड। एंड सेकंड, अगर पार्शली पेड अप शेयर है तो जो हिस्सा जिस प्रोपोर्शन में पेमेंट हुआ है उस प्रोपोर्शन में डिविडेंड दिया जाएगा। मान लो 100 रुपये का शेयर है और उस 100 रुपये के शेयर पे 60% या 60 रुपये का पेमेंट शेयर होल्डर द्वारा हो चुका है, और अगर उसको डिविडेंड 10 रुपये डिक्लेयर होते हैं तो 10 में से उसको 6 रुपये दिए जाएंगे, 4 रुपये का पेमेंट डिविडेंड के तौर पे उसको नहीं होगा। सो डिविडेंड टू बी प्रोवाइडेड इन प्रोपोर्शन टू द अमाउंट पेड ऑन द शेयर। जिस प्रोपोर्शन में शेयर की अमाउंट पे की जाती है शेयर होल्डर द्वारा, डिविडेंड भी उसी प्रोपोर्शन में पे किया जाता है। सो फार एज पार्टिसिपेटिंग प्रिफरेंस शेयर्स आर कंसर्न, पार्टिसिपेटिंग प्रिफरेंस शेयर होल्डर्स को डिविडेंड के साथ साथ में जो बचा हुआ प्रॉफिट है उसमें एडिशनल हिस्सा उनको मिलता है। सो पार्टिसिपेटिंग प्रिफरेंस शेयर्स मे रैंक फॉर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन आउट ऑफ रेसिडुअल प्रॉफिट इन एडिशन टू फिक्स डिविडेंड पेएबल टू देम। तो फिक्स डिविडेंड जो उनको मिलने वाला होता है उसके साथ में रेसिडुअल प्रॉफिट में भी उनका कॉन्ट्रीब्यूशन होता है, उनका हिस्सा होता है। नेक्स्ट इज पेमेंट मे बी मेड थ्रू चेक और वारंट। तो डिविडेंड का पेमेंट हमेशा कैश फॉर्म में होता है, गुड्स के फॉर्म में नहीं होता है, और साथ ही में डिविडेंड का पेमेंट ईदर चेक और वारंट के थ्रू होता है, जो कि रजिस्टर पोस्ट द्वारा रजिस्टर्ड शेयर होल्डर के एड्रेस पे भेजा जाता है। नेक्स्ट हमारा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है रिगार्डिंग रूल्स एंड रेगुलेशन, एंड दैट इज डिविडेंड नॉट टू कैरी इंटरेस्ट, डिविडेंड विल नॉट बियर इंटरेस्ट अगेंस्ट द कंपनी। यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि कंपनी क्रेडिटर्स और डिबेंचर होल्डर्स की जो सिक्योरिटी है उसको रिस्क में रखते हुए डिविडेंड पे नहीं कर सकती। डिविडेंड मस्ट नॉट बी पेड सो एज टू डिप्राइव क्रेडिटर्स और डिबेंचर होल्डर्स ऑफ देयर सिक्योरिटी। तो क्रेडिटर्स और डिबेंचर होल्डर्स की सिक्योरिटीज़ को रिस्क पे रखकर कंपनी डिविडेंड नहीं पे कर सकती है। सो दीज आर द वेरियस प्रोविजंस विच आर प्रोवाइडेड अंडर आर्टिकल और मेमो ऑफ कंपनी। नाउ मूविंग फॉरवर्ड्स टूवर्ड्स प्रोविजंस ऑफ कंपनीज एक्ट रिगार्डिंग पेमेंट ऑफ डिविडेंड। सो पहला जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसमें दिया है कि हम डिविडेंड किस तरह से या कौन से प्रॉफिट में से पे कर सकते हैं। तो फर्स्ट जो चीज़ दी है, प्रॉफिट फॉर दैट ईयर अराइव्ड आफ्टर प्रोवाइडिंग डेप्रिसिएशन। तो करंट ईयर के प्रॉफिट में से कंपनी डिविडेंड पे कर सकती है आफ्टर डिडक्टिंग डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन डिडक्ट करने के बाद करंट ईयर का जो प्रॉफिट बचता है उसमें से डिविडेंड पे किया जा सकता है। सेकेंड पॉइंट बताया है, प्रॉफिट फॉर एनी प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर और ईयर्स आफ्टर प्रोवाइडिंग डेप्रिसिएशन फॉर द रिलेवेंट फाइनेंशियल ईयर। तो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर के प्रॉफिट में से भी डिविडेंड पे किया जा सकता है, प्रोवाइडेड, मतलब कंडीशन ये है कि उस प्रॉफिट में से भी डेप्रिसिएशन लेस होना चाहिए। प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में जो डेप्रिसिएशन असेट पे चार्ज किया है वो डेप्रिसिएशन उस ईयर के प्रॉफिट में से डिडक्ट किया जाएगा और बचा हुआ प्रॉफिट यूज़ कर सकती है कंपनी
फॉर पेमेंट ऑफ डिविडेंड. नेक्स्ट पॉइंट बताया है एग्रीगेट ऑफ इट्स प्रॉफिट मेंशन अंडर अबाउट टू पॉइंट्स, मतलब करंट ईयर के प्रॉफिट में से एंड करंट ईयर के प्रॉफिट में से और प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर के प्रॉफिट में से कंपनी डिविडेंड का पेमेंट कर सकती है. एनी अमाउंट प्रोवाइडेड बाय गवर्नमेंट फॉर पेमेंट ऑफ डिविडेंड इन परसुएंस ऑफ गारंटी गिवन बाय इट. तो ऐसा पैसा जो गवर्नमेंट ने गारंटी के तौर पे दिया है डिविडेंड के पेमेंट के लिए, उस अमाउंट में से भी कंपनी डिविडेंड पे कर सकती है. सो देयर आर बेसिकली फोर प्रोविजंस. फर्स्ट वन प्रॉफिट ऑफ करंट ईयर, सेकेंड वन प्रॉफिट ऑफ प्रीवियस ईयर, थर्ड वन एग्रीगेट ऑफ प्रॉफिट ऑफ करंट ईयर एंड प्रीवियस ईयर, एंड अमाउंट प्रोवाइडेड बाय गवर्नमेंट फॉर पेमेंट ऑफ डिविडेंड एज अ गारंटी. सो ये चार प्रोविजन्स है, इनमें से या इनके कॉम्बिनेशन में से भी हम क्या कर सकते हैं, कंपनी क्या कर सकती है, डिविडेंड पे कर सकती है. नेक्स्ट इज डिविडेंड मे बी पेड आउट ऑफ फ्री रिजर्व्स. फ्री रिजर्व्स उन रिजर्व्स को बोला जाता है जो मल्टीपर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं. बट इफ़ द रिजर्व इज़ फॉर पर्टिकुलर फिक्स पर्पज़ तो उसमें से डिविडेंड नहीं पे किया जा सकता. अभी पर्टिकुलर पर्पज़ के लिए कौन से रिजर्व्स होते हैं, तो फॉर एग्जांपल डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व है तो वो डिबेंचर के अमाउंट का रिपेमेंट के लिए ही यूज़ कर सकते हैं. वो रिजर्व सिर्फ डिबेंचर होल्डर्स के पैसे को रिपे करने के लिए ही बनाया जाता है, तो उसमें से डिविडेंड पे नहीं किया जा सकता. डिविडेंड पे किया जा सकता है फ्री रिजर्व्स में से. नेक्स्ट इज डिविडेंड पेमेंट आउट ऑफ अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट ओनली. इफ अ कंपनी प्रपोजेज टू डिस्ट्रीब्यूट डिविडेंड इवन डिस्पाइट नील और इनएडिक्वेट प्रॉफिट इन द फाइनेंशियल ईयर, इट मे डू सो आउट ऑफ द अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट ट्रांसफर टू द रिजर्व बट सब्जेक्ट टू द कंडीशन दैट इट इज़ परमिसेबल अंडर द रूल्स एज प्रिस्क्राइब्ड. तो अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट में से भी डिविडेंड पे किया जा सकता है. मान लो करंट ईयर में सफिशियंट प्रॉफिट नहीं है तो कंपनी अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट में से भी रूल्स रेगुलेशंस को प्रोविजंस को फॉलो करते हुए डिविडेंड का पेमेंट कर सकती है. नेक्स्ट इज डिपॉजिट ऑफ डिविडेंड इन सेपरेट अकाउंट इन शेड्यूल बैंक. तो कंपनीज एक्ट में प्रोवाइड किया है कि कंपनी जो डिविडेंड डिक्लेयर करती है तो वो पोर्शन जो डिविजिबल प्रॉफिट का पोर्शन होता है कंपनी हैज़ टू ट्रांसफर दैट अमाउंट इन अ सेपरेट अकाउंट एंड सच सेपरेट बैंक अकाउंट शुड बी क्रिएटेड शुड बी ओपन इन अ शेड्यूल बैंक. तो शेड्यूल बैंक के बैंक अकाउंट में ये अमाउंट कंपनी को सेपरेटली रखना पड़ेगा. सो दीज आर द वेरियस प्रोविजन्स रिगार्डिंग पेमेंट ऑफ डिविडेंड. साथ ही में वी मस्ट रिमेंबर हियर दैट कि कंपनीज एक्ट में जो प्रोविजन्स दी हैं उन प्रोविजंस को अगर कंपनी के डायरेक्टर्स ने और ऑफिसर्स ने फॉलो नहीं किया, स्पेशली सेक्शन 73 एंड 74, तो दे विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर फाइन एंड पनिशमेंट अंडर कंपनीज एक्ट. सो अ कंपनी कैन नॉट डिक्लेयर डिविडेंड इफ इट फेल्स टू कंप्लाई विथ द प्रोविजंस ऑफ सेक्शन 73 एंड 74 ऑफ द एक्ट. सेक्शन 73 और 74 में ये जो सारी प्रोविजंस दी है अगर कंपनी उसको फॉलो नहीं करती है तो कंपनी ऐसा डिविडेंड डिक्लेयर भी नहीं कर सकती. ठीक है, साथ ही में बोला गया है कि अगर इफ़ कंपनी फेल्स टू रीपे द डिपॉजिट अमाउंट और इंटरेस्ट अमाउंट देन इवन कंपनी कैन नॉट डिक्लेयर अ डिविडेंड. ये इम्पॉर्टेंट पॉइंट है. जैसे कि हमने डिबेंचर होल्डर्स के बारे में देखा, क्रेडिटर्स के बारे में देखा कि उनकी सिक्योरिटी को रिस्क पे रखते हुए कंपनी डिविडेंड नहीं पे कर सकती, तो साथ में बोला गया है डिपॉजिटर्स का डिपॉजिट अमाउंट रीपे नहीं किया अगर कंपनी ने, उनको इंटरेस्ट अगर रीपे नहीं किया तो ऐसे केस में कंपनी डिविडेंड भी डिक्लेयर नहीं कर सकती. सो
in order to declare dividend, first company has to clear all these dues regarding the deposits. उसी के बाद में कंपनी अपना डिविडेंड डिक्लेयर कर सकती है. एंड एज पर सेक्शन 127 ऑफ कंपनीज एक्ट, इफ कंपनी हैज़ टू डिक्लेयर डिविडेंड एंड हैज़ नॉट पेड इट और पोस्टेड द वॉरंट टू द शेयर होल्डर विद इन 30 डेज ऑफ डिक्लेरेशन, एवरी डायरेक्टर हु इज नोइंगली अ पार्ट ऑफ डिफॉल्ट इज लाइबल फॉर पनिशमेंट. तो सेक्शन 127 में बताया है कि डिविडेंड डिक्लेयर करने के बाद में विद इन 30 डेज उसका अगर रीपेमेंट नहीं, उसका अगर पेमेंट नहीं करता है कंपनी, तो हर वो डायरेक्टर जो इस डिफॉल्ट में इन्वॉल्व है, नोइंगली इन्वॉल्व है, वो पनिशेबल रहेगा कंपनीज एक्ट 2030 के अंतर्गत, 13 के अंतर्गत. तो ये सारी प्रोविजंस है रिगार्डिंग पेमेंट ऑफ रिगार्डिंग पेमेंट ऑफ डिविडेंड. तो डिविडेंड किस तरह से कैलकुलेट किया जाता है, कौन सी प्रोविजंस फॉलो करनी है, ये सब हमने अभी देखा. नेक्स्ट सेशन में हम ऑडिटर की ड्यूटी देखेंगे कि ऑडिट करते वक्त उसने डिविडेंड के पेमेंट से रिलेटेड कौन कौन सी इम्पॉर्टेंट चीज़ें ध्यान में रखना है और ऑडिट करना है. सो थैंक यू फॉर नाउ.